दोस्तों नमस्कार, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपको दिखाएंगे एलजी की वॉशिंग मशीन में अगर ये स्पिन में जो बफर होता है इसको कैसे चेंज करते हैं। और इससे पहले हमारे चैनल को वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे से हम वीडियो लाते रहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम पुराना अपना बफर ये निकाल लेते हैं, जैसे आप देख रहे हैं वीडियो में। इसको मैं प्लास से मैंने इसकी कंघी निकाल ली है और ये अब हमारा पुराना बफर निकल चुका है। और अब हम इसको एक ब्लेड या किसी भी आप लोहे की पत्ती से भी आप इसको साफ़ करेंगे जहाँ पे लगा होता है, ताकि हमारा नया बफर अच्छे से चिपक सके। तो मैं इसको अच्छे से साफ़ कर लेता हूँ। दोस्तों कोई भी वॉशिंग मशीन हो सभी का एक तरीका होता है। वैसे हमारे पास ये एलजी की वॉशिंग मशीन है, मैंने सोचा आपको इसको ही दिखा देता हूँ लगा के। अब मैं इसको अच्छे से साफ़ कर लेता हूँ। ये हमारा साफ़ हो चुका है। अब मैंने कपड़े से आप इसको साफ़ कर सकते हैं। गीला कपड़े भी लगा सकते हैं आप, अगर नहीं साफ़ हो पा रहा है थोड़ा। वैसे अब हम ये वीडियोकॉन का बफर इसमें यूज करेंगे, क्योंकि एलजी का वीडियोकॉन का एक ही होता है। ये एक जेन्युइन बफर है दोस्तों, हमेशा जेन्युइन बफर यूज करना चाहिए। इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी होती है और आपको लगाने में भी बहुत अच्छी सेटिंग आएगी इसकी। अब मैं इसमें कंघी लगा लेता हूँ और ये देखिए मैं इसकी सेटिंग कर रहा हूँ अभी। पहले हम इसको लगा के देख लेते हैं बिना बूंद लगाए अच्छे से टिक पा रहा है नहीं टिक पा रहा है। ये हमारा सही टिक रहा है, मैंने देख लिया है। अब मैं इसमें थोड़ा बॉन्ड लगाऊंगा, ये जैसे आप देख सकते हैं। बॉन्ड ग्रिप यूज करना है आपको इसमें। थोड़ा अब मैं इस पर लगा लेता हूँ जहाँ पे टिकेगा, जाके थोड़ा लगा लेते हैं हम इसको। देखिए अब हम इसको धीरे से इस पर रख के आपको किनारी दबानी है इसकी, जहाँ पर इसका क्लिप होता है। हल्के हल्के से चारों तरफ से दबाना है, कहीं से किनारी ना हो उसकी उखड़े, आपको ये ध्यान रखना है विशेष कर। अब मैं इसको इसमें लगा लिया है मैंने, थोड़ा किनारी दबाना है आपको। ये हमारा बफर फिट हो चुका है और इसमें बफर बहुत आसानी से फिट हो जाता है। अब इसको थोड़ा सा रख के घुमाना है थोड़ा सा, और घुमाने के बाद हम इसको थोड़ा थोड़ा बॉन्ड साइड में लगा लेंगे, ताकि अच्छे से ये हो जाए। अब दोस्तों इसकी मोटर जल गई थी बफर लीक होने से। अब हम इसको मोटर हम वाइंड करा के लाए, अब हम इसको इसमें लगा रहे हैं। ये हमारे सहयोगी इसमें अभी सोकर लगा रहे हैं, क्योंकि इसके सोकर भी ख़राब हुए थे, अभी में हमारी फिट हो चुकी है। अब इसको वॉशिंग मशीन में फिट करेंगे और अपने ड्रायर की साबुन में हम साफ़ कर रहे हैं। अभी थोड़ा केरोसिन ले सकते हैं, आप पेट्रोल ले सकते हैं इस साफ़ करने के लिए, ताकि इसमें जो चिकनाहट है वो साफ़ हो जाए और ये भी बहुत अच्छे से घूमेगा। मैंने इसको मिट्टी के तेल से साफ़ किया है वैसे। अब मोटर फिट कर रहे हैं, ड्रायर की मोटर है ये। दोस्तों वीडियो को पूरा देखिए, आपको काफ़ी आपको इससे जानकारी मिलने वाली है। बहुत ही आसान तरीका है बफर चेंज करने का। अब मैं इस पर थोड़ा ग्रीस लगा लेता हूँ। दोस्तों ग्रीस बहुत अच्छा यूज करना है आपको साफ़ट के लिए। अब मैंने इसमें ड्रायर फिट कर दिया है। अब मैं और ये हमारे सहयोगी अब इसके कनेक्शन करने वाले हैं। वाइट इसका मेन था, क्योंकि कनेक्शन जो है हमारे इलेक्ट्रिशियन ने बिल्कुल सेम निकाले हैं वाइंडिंग करने के बाद भी मोटर से। अब हमारे सहयोगी इसका ये कंडेंसर वगैरह के तार लगा रहे हैं। अच्छे से तार लगाना है आपको।
अब इस पे टेपिंग करनी है आपको तारों पे, और बस अभी 2 मिनट में अब हम इसको चेक करेंगे। ये हमारी टेपिंग हो गई। अब हम इसको टेस्ट करेंगे एक बार। दोस्तों आपको इसमें ड्रायर नहीं करना है अभी कपड़े, क्योंकि अभी जो आपने जो बफर लगाया है ये अभी गीला है। ये आपको लगभग 24 घंटे मशीन को ऐसे छोड़ना है। हम आपको केवल ऐसे चला कर देख सकते हैं। तो दोस्तों अब हम इसको चेक करेंगे। 24 घंटे आपको ऐसे रखनी है मशीन। अभी जो 24 घंटे आप इसको भी ड्रायर नहीं कर सकते। वैसे हम इसको चला के अभी टेस्ट कर रहे हैं अभी। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर लीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।